मैंने जिस शख्स की मोहब्बत में अपना आप गंवा दिया, अपनी अना का गला घोंट कर जिसे चाहा, उस शख्स की लापरवाही और तलख लहजे ने मुझे जहनी मरीज बना कर रख दिया, जहनी अजियत का शिकार कर दिया, जहनी दबाव में डाल दिया। कुछ भी कर लो, कितना ही खुद के लिए सजदों में रो रो कर सकून मांगू तो, पर फिर भी मुझे सकून नहीं मिल रहा। मुझे याद है कि जिन दिनों वो बेसकून थे किसी और के लिए, मैंने तब भी उनका अच्छा चाहा, तब भी उनके सकून के लिए दुआएं मांगी, उनकी खुशी के लिए मन्नतें मांगी। मैंने हर मुमकिन कोशिश की उनकी परेशानी को दूर करने की, लेकिन उनकी खुशी मुझसे नहीं थी। अगर वो फिर भी मेरे साथ रहना चाहते थे, क्योंकि मैं भी नहीं रह पाती थी उनके बगैर। लेकिन जब उन्होंने मुझे आखिरी बात कही कि अब मुझसे रابطہ मत करना, तो मैं बिना कुछ कहे अपनी उस कहानी से निकल आई, क्योंकि मैं मोहब्बत में अपनी तसलील बर्दाश्त नहीं कर सकती थी। इसलिए मैं उनकी ज़िंदगी से हमेशा हमेशा के लिए निकल आई। मोहब्बत साथ मांगती है, एहसास मांगती है। मोहब्बत में कभी टाइम पास नहीं किया जाता, और ना ही कभी मोहब्बत में दिल भरा करते हैं। मोहब्बत में कभी किसी की मिन्नत मत कीजिएगा, और मोहब्बत की भीख मत मांगिएगा। मोहब्बत कभी भीख की मोहताज नहीं होती। लोग कहते हैं कि एक मोहब्बत के बाद भी दूसरी मोहब्बत हो जाती है, लेकिन मेरा दिल करता है कि मैं चीख चीख कर दुनिया को बताऊं कि मोहब्बत में ऐसा नहीं होता। हम पहले शख्स की परछाइयां दूसरे शख्स में ढूंढते रहते हैं,